Dear students, welcome. In this presentation where we are going to discuss about the properties of matter and especially the effect of temperature and pressure on the states of matter. So let's get started. Now as we know, the three classical states of matter are solid, liquid and gas, and these states of matter are interchangeable. How? Solid, right? So solid, if we apply or give heat energy to solid, then it becomes liquid, and this is known as fusion. And if we keep on heating the liquid, and then what happens, it changes into vapor, that is known as vaporization. So if a gas is cooled, it condenses once again. The process is known as condensation and it becomes a liquid. Now liquid, on once again cooling more and more, if we remove the heat more and more, and the liquid freezes or solidifies once again to become solid. Now there are some products, there are some substances which on heating directly changes from solid state to gaseous state without passing through the liquid state. This is known as sublimation, right? And these sublimatory substances, when they are cooled, the gas directly becomes solid without passing through the liquid form, right? So this is known as the interchange between the states of matter. Now what is the effect of temperature on states of matter? Temperature is a major factor which is responsible for causing a change in various states of matter. Solid to liquid, liquid to gas, once again from gas to liquid, and from liquid to solid. So this interchange in the states of matter, let us see what role has the temperature to play. So on heating a solid substance, the kinetic energy of its constituent particles increases. Now as a result, the particles start vibrating with a greater speed. Now this extra energy helps the particles to overcome the interparticle force of attraction. Now the interparticle force of attraction between the particles of solid is maximum, and therefore it is very rigid, and all the particles are at a constant distance, and therefore it is solid, right? The force of interparticle force of attraction is the highest in solids. Now what happens when we provide heat energy? This interparticle force of attraction is overcome by this energy, and the kinetic energy of the particles become more than this force of attraction, and soon they leave their position. The particle leave their position and start moving more freely, independently, and consequently the substance changes its state from solid to liquid. That means the substance melts, right? So the heat energy is absorbed by the particles of the solid, and they, what happens, they move, they become independent, they move more, we can say the movement becomes more, the restriction becomes less, and the force of attraction loosens, or we can say the kinetic energy overcomes the force of attraction, and therefore a solid changes into a liquid, right? Now the change of solid state into liquid is known as fusion. It is known as fusion. Now the minimum temperature at which a substance starts melting and becomes a liquid at atmospheric pressure is known as its melting point, right? So the melting point of ice is 0 degree, right? So the change of solid state into liquid state is known as fusion, and the temperature at which this fusion, this process of fusion starts, is known as the melting point. Dear students, when the effect of temperature on the states of matter is being studied, and we are also studying the interconversion of one physical state into another, and the effect of temperature on the interconversion, let us also study one very important term which is known as the latent heat. Now the temperature will remain constant till all the solid melts into liquid. This is in context of the latent heat, right? The heat which is being supplied for changing a solid into its liquid state is because the particles of the solid, they overcome the particle to particle attractive force which is maximum in the solid state,
right? The solid state or the solid substance absorbs the heat energy without showing any rise in temperature, because this heat energy is being used for changing the state from the solid to liquid. Now, why or how this change in state is taking place? This change in state is taking place because the particles of the solid are absorbing the heat energy, and this heat energy is increasing the kinetic energy of the particles of the solid. And when this kinetic energy overcomes the force of attraction between the particles of the solid, the state changes from solid to liquid. So let us once again study this phenomenon in context of a graph, where you will have more clarity about the latent heat, right? Now let us see this graph, right? So let me use some Hindi also, so that this will, now this, on this graph you can see that on the y-axis we have taken the temperature, and on x-axis we are basically measuring the amount of heat energy given, right? So, अब क्या हो रहा है इसके अंदर, जैसे जैसे हम हीट एनर्जी दे रहे हैं तो शुरुआत में क्या हो रहा है, टेम्परेचर राइज हो रहा है ना. एज द हीट एनर्जी वी आर गिविंग द टेम्परेचर इज ऑल्सो राइजिंग, टेम्परेचर वैसे वैसे राइज हो रहा है, तो ये दिखा रहा है. और अभी क्या है, जो सब्सटेंस है इट इज इन द सॉलिड फॉर्म. नाउ सपोज वी आर टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ आइस, सो राइट, तो अभी ये जो टेम्परेचर है जहां तक ये सॉलिड है वो कितना है, वो जीरो से नीचे है ना. आपको मालूम है कि जो आइस है उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, जीरो होता है. तो ये जो टेम्परेचर है ये माइनस में होगा, समझ लो -5 -4, ठीक है. और यहाँ पे जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है तो ये टेम्परेचर क्या है, 0 डिग्री सेल्सियस. दिस टेम्परेचर इज 0 डिग्री सेल्सियस, ओके राइट. तो जब तक हमने हीट दी तो वो माइनस से टेम्परेचर क्या हो रहा है, रेज हो रहा है, और वो कहाँ पे आ गया, 0 डिग्री पे हो रहा. अब 0 डिग्री पे हम लोग अभी भी हीट दे रहे हैं उसको, वी आर स्टिल कंटिन्यूअसली वी आर हीटिंग, बट वॉट हैपन्स, द टेम्परेचर स्टॉप्स राइजिंग. टेम्परेचर अब राइज नहीं हो रहा, टेम्परेचर कितना है, 0 डिग्री है. तो अब जो हीट हम दे रहे हैं वो कहां जा रही है, सो नाउ दिस हीट इज बीइंग यूज्ड बाय द पार्टिकल्स ऑफ द सॉलिड टू इंक्रीज देयर काइनेटिक एनर्जी, एंड व्हेन दिस काइनेटिक एनर्जी ओवरकम्स द इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, व्हाट हैपेंस, द सॉलिड स्टेट स्लोली चेंजेस इनटू लिक्विड. और जब तक पूरा सॉलिड, ये पूरा आइस जब तक लिक्विड में कन्वर्ट नहीं हो जाएगा, तब तक टेम्परेचर में राइज नहीं होगा, क्योंकि जो भी हम हीट एनर्जी दे रहे हैं दैट इज बीइंग यूज्ड बाय द पार्टिकल्स फॉर चेंजिंग द स्टेट, वो चेंज ऑफ स्टेट में वो हीट एनर्जी यूज हो रही है, इसलिए टेम्परेचर में राइज नहीं हो रहा. एक बार जब पूरा आइस सॉलिड से लिक्विड, मतलब वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, उसके बाद फिर से हीट एनर्जी किसमें काम आएगी, then once again the temperature will increase, it will start increasing, ठीक है. और फिर ये कहाँ पे पहुंच जाएगा, temperature increase होते होते, हम अभी भी heat energy दे रहे हैं, वो temperature increase होते होते 100 degree पे आ गया. अब 100 degree आपको मालूम है 100 degree Celsius is the boiling point. अब जैसे ही boiling point पे आया फिर से क्या होगा, ये temperature increase होना बंद हो जाएगा, लेकिन हम अभी भी हीट दे रहे हैं, तो फिर से ये हीट एनर्जी कहां जा रही है, वंस अगेन दिस हीट एनर्जी इज बीइंग यूज्ड बाय द पार्टिकल्स ऑफ लिक्विड वाटर टू इंक्रीज देयर काइनेटिक एनर्जी. अब उनकी काइनेटिक एनर्जी जब लिक्विड में जो इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उससे ज्यादा होती है, व्हेन द काइनेटिक एनर्जी ओवरकम्स द इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वंस अगेन द लिक्विड विल बिकम वेपर. और धीरे धीरे पार्टिकल जैसे जैसे गेन करते हैं वो वेपर में कन्वर्ट होते रहते हैं. जब पूरा लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा उसके बाद फिर भी अगर हम हीट देना क्या कर रहे हैं, कंटिन्यू कर रहे हैं, तो फिर से टेम्परेचर इंक्रीज हो. लेकिन जब तक पूरा लिक्विड वेपर में कन्वर्ट नहीं होगा तब तक टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होगा, राइट. तो ये जो दो स्टेट्स है, सॉलिड से लिक्विड में जो कन्वर्ट हो रहा है इसको हम कहते हैं फ्यूजन, और जो लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो रहा है जिसको कह रहे हैं वेपराइजेशन. नाउ द हीट एनर्जी विच इज बीइंग यूज्ड ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ सॉलिड इनटू लिक्विड इज नोन एज द लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये हीट हमारे को टेम्परेचर इंक्रीज में नहीं दिख रही है, तो लेटेंट मतलब छुपी हुई. सो दिस हीट एनर्जी बेसिकली इज नॉट शोन एज इंक्रीज इन टेम्परेचर, बट इट इज यूज्ड अप
by the particles of the matter to change their state. तो जो heat energy use हुई solid से liquid में convert होने में उसको हम कहते हैं latent heat of fusion, और जितनी heat energy liquid से vapor में convert होने में use up हुई है उसको हम कहते हैं latent heat of vaporization में, right? तो अगर हम देखें what is the latent heat of fusion in case of ice से water में convert होने के लिए, तो that is calorie में अगर हम देखें तो it is 80 kilo calorie per kg of ice और 3.33 into 10 raised to the power 5 joules per kg. And what is the latent heat of vaporization? It is 22.6 into 10 raised to the power 5 joules, right? Or 540 kilocalorie per kg. So this is known as latent heat, right? So I hope that you have understood this, right? So we will go further. So let me just, go to the next one, right? So effect of temperature we are studying. Now let us just define once again what is latent heat. The amount of heat required to convert a unit mass. Ab mass ki SI unit kya hoti hai? Kg. So the amount of heat required to convert 1 kg of a solid into liquid without any change in the temperature. Temperature barabar rahega. Jaise latent heat of fusion ki agar hum baat kare to 0 degree pe jaise hi temperature aayega, माइनस से हमने हीट देना शुरू किया है इसको, तो जैसे ही क्या होगा 0 डिग्री तक टेंपरेचर आया उसके बाद टेंपरेचर इंक्रीज नहीं हो रहा, हम हीट दे रहे हैं लेकिन वो टेंपरेचर इंक्रीज नहीं हो रहा. व्हाई? बिकॉज़ दैट पर्टिकुलर हीट पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी इज बीइंग यूज्ड बाय द पार्टिकल्स ऑफ द आइस टू इंक्रीज इट्स काइनेटिक एनर्जी टू ओवरकम द इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एंड अल्टीमेटली चेंज द स्टेट फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड. एक बार जब पूरा आइस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा उसके बाद फिर से टेम्परेचर इंक्रीज होने लग जाएगा, राइट? सो द अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड टू कन्वर्ट 1 केजी ऑफ अ सॉलिड इनटू लिक्विड विदाउट एनी चेंज इन द टेम्परेचर एट इट्स मेल्टिंग पॉइंट इज कॉल्ड एज द लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. एंड फॉर आइस द लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन इज 334 किलो जूल पर केजी, राइट? सिमिलरली वी नो द लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन. सो इफ हीटिंग इज कंटिन्यूड आफ्टर सॉलिड गेट्स कन्वर्टेड इनटू लिक्विड then the kinetic energy of the liquid particle increases further, the temperature increases further. Now this increases the velocity of the particles and at a certain temperature, which is known as the boiling point, they obtain enough energy to break free from the force of attraction of other particles at the liquid state. At this point, the liquid starts boiling, which is known as the boiling point, and it changes its state. The particle starts changing state from liquid to vapor. This temperature is known as the boiling point of the liquid. Right, and the latent heat of vaporization is how, what? So we will just define it. The latent heat of vaporization is the amount of heat required to convert 1 kg of liquid into vapor without change in temperature at its boiling point, right? And the latent heat of vaporization of water is 2260 kilojoules per kg, right? Now let us study the effect of temperature. When any gas is cooled, that means we are decreasing the temperature, we are removing the heat energy, and this temperature goes beyond its melting point. Melting point tak aa jata hai aur usse bhi kam hone lagta hai. So what will happen? The vapor will condense and it will change into liquid state once again from the vapor. Now this process is known as condensation. When a liquid is cooled beyond its freezing point, ab liquid mein aa gaya, ab liquid ko aur thanda kar rahe hain, usme se heat energy nikalte ja rahe hain, तो क्या होगा उसके पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी कम होगी. पार्टिकल्स पास पास में आएंगे और जब पार्टिकल्स और पास पास में आएंगे तो उनका इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और ज्यादा हो जाएगा एंड इट विल सॉलिडिफाई. कब होगा? जब वो उसके फ्रीजिंग पॉइंट पे आ जाएगा, है ना. इट विल दिस लिक्विड विल वंस अगेन चेंज इट्स स्टेट टू सॉलिड एंड इट विल चेंज इनटू द सॉलिड स्टेट, सॉलिडिफाई हो जाएगा. नाउ देयर आर सम स्पेशल सब्सटेंसेस which when heated they directly convert from solid to vapor or gaseous form without changing into liquid. और उनको जब हम cool करते हैं, उस vapor को जब हम ठंडा करते हैं, once again what happens, the vapor directly solidifies once again without or we can say bypassing the liquid state. Now this is known as sublimation. और sublimation के example है sublimation of iodine, sublimation of dry ice. So when certain substances which are in solid state they get heated, they do not change into liquid but directly into the gaseous state or vapor. This phenomenon is known as sublimation. And here I have given the
इमेज ऑफ सब्लिमेशन ऑफ आयोडीन. हियर यू कैन सी आयोडीन क्या होता है, बहुत पर्पल कलर का होता है, आपने देखा. आयोडीन, सॉलिड आयोडीन को वी आर हीटिंग, सो दिस सॉलिड आयोडीन डायरेक्टली कन्वर्ट्स इनटू वेपर एंड व्हेन द वेपर इज कंडेंस्ड डायरेक्टली द वेपर कंडेंसेस टू फॉर्म द सॉलिड आयोडीन. सिमिलरली ड्राई आइस क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को जब हम कंप्रेस करते हैं और क्या करते हैं, हम उसको ठंडा करते हैं, व्हाट हैपेंस, दिस CO2 कार्बन डाइऑक्साइड डायरेक्टली बिकम्स अ सॉलिड, ठीक है, उसको हम कहते हैं ड्राई आइस, ठीक है. सो दिस इज ड्राई आइस, और ड्राई आइस का टेम्परेचर जैसे ही बढ़ता है तो वो डायरेक्टली वेपर या हम बोल सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कन्वर्ट हो जाती है. नाउ इफेक्ट ऑफ प्रेशर, तो अभी तक हमने पढ़ा था इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, नाउ व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ प्रेशर. नाउ व्हाट इज प्रेशर, प्रेशर क्या होता है, तो सिंपली प्रेशर क्या होता है, हम अगर बात करें प्रेशर की, अगर मैं फॉर्मूला बताऊं नॉर्मल केस में जो प्रेशर का फॉर्मूला होता है, प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स पर यूनिट एरिया. कितना फोर्स लग रहा है, फोर्स की यूनिट क्या होती है, न्यूटन, फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है, फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है. ये है प्रेशर की, प्रेशर का फॉर्मूला, प्रेशर कैलकुलेट करने, कितना फोर्स लगा रहे हैं हम, कितने एरिया पे लगा रहे हैं, ठीक है. तो अब इसमें क्या होगा, अ चेंज इन द सराउंडिंग प्रेशर कैन चेंज द टेम्परेचर दैट विल कॉज अ मटेरियल टू गो फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर, दिस इज बिकॉज द मॉलिक्यूल्स. अब क्या होता है, जनरली जब भी हम प्रेशर अप्लाई करते हैं, जब भी हम प्रेशर अप्लाई करते हैं तो क्या होगा, नॉर्मल केस के अंदर वॉल्यूम कम होना चाहिए, लेकिन कौन से स्टेट पे प्रेशर का क्या इफेक्ट होता है, लेट अस जस्ट अंडरस्टैंड. नाउ सबसे पहले हम गैस की बात करते हैं, राइट. तो गैसियस स्टेट में क्या होता है, दी पार्टिकल्स हैव लार्ज स्पेस बिटवीन देम, पार्टिकल्स के बीच में बहुत सारा स्पेस होता है, ठीक है ना. तो अब हम क्या करते हैं, जब इसके ऊपर हम प्रेशर डाल रहे हैं, तो जब हम प्रेशर डाल रहे हैं तो इनके बीच का जो स्पेस है कम होने लगता है, क्योंकि क्या कर रहे हैं हम, इसका वॉल्यूम कम कर रहे हैं हम. जब प्रेशर डालेंगे तो इनका वॉल्यूम कम होगा, जब वॉल्यूम कम होगा तो क्या होगा, पार्टिकल्स पास पास में आएंगे, जब पार्टिकल्स पास पास में आएंगे तो क्या होगा, इनके बीच में कोलिजन ज्यादा होंगे, इनके बीच में टक्कर ज्यादा होगी, जब टक्कर ज्यादा होती है तो टेम्परेचर बढ़ता है. तो एक बार जब हम वॉल्यूम कम करेंगे इनका, तो इनकी डेंसिटी बढ़ेगी, पास पास में आएंगे और इनका टेम्परेचर बढ़ जाएगा, लेकिन साथ साथ में हम क्या कर रहे हैं, हम ठंडा भी कर रहे हैं इसको, वी आर कूलिंग ऑल्सो. तो जो हीट एनर्जी है उसको भी हम कम कर रहे हैं और हम इसको कंप्रेस भी कर रहे हैं, मतलब वी आर इंक्रीजिंग द प्रेशर, दोनों चीजें साथ में करनी है. तो क्या होगा, हम इसको और कंप्रेस कर रहे हैं, इसका वॉल्यूम और कंप्रेस कर रहे हैं और जो हीट निकल रही है उसको भी ठंडा कर रहे हैं. तो जब हम ये दोनों चीजें साथ में करेंगे, आफ्टर अ वाइल एक पर्टिकुलर स्टेट ये आएगी कि इसका वॉल्यूम इतना कम हो जाएगा, इतने पार्टिकल्स इसके इतने पास पास हो जाएंगे कि उनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बढ़ जाएगा, और ठंडा करने से क्या होगा, उसकी काइनेटिक एनर्जी भी कम हो जाएगी एंड द गैस विल अल्टीमेटली बी कन्वर्टेड इनटू लिक्विड, है ना. जैसे हम देखते हैं एलपीजी में, एलपीजी क्या होते हैं, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस. लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस में क्या करते हैं, जो पेट्रोलियम गैस है उसका वॉल्यूम कम करते हैं, हम दबाते हैं उसको, कंप्रेस करते हैं, तो उसका वॉल्यूम कम होगा और साथ साथ में क्या करते हैं, उसको ठंडा करते हैं. तो आफ्टर अ सर्टेन वाइल हम कंप्रेस करते रहते हैं, उसको ठंडा भी करते रहते हैं, तो आफ्टर अ सर्टेन वाइल इट चेंजेस इट्स स्टेट फ्रॉम गैस टू लिक्विड, और उस लिक्विड को फिर सिलेंडर में भर दिया जाता है, क्योंकि लिक्विड जो है वो ज्यादा वॉल्यूम में सिलेंडर में आएगा कंपेयर टू गैस, राइट. और आपने देखा होगा जो ऑटो चलते हैं सीएनजी से, तो सीएनजी में भी हम क्या करते हैं, उसको कंप्रेस करते हैं ताकि छोटे से सिलेंडर में काफी ज्यादा गैस आ सके. सो आई होप दैट यू आर एबल टू अंडरस्टैंड हाउ प्रेशर बेसिकली इन्फ्लुएंसेस द गैसियस स्टेट. अब लिक्विड स्टेट पे और सॉलिड स्टेट पे क्या होता है, तो लिक्विड स्टेट में क्या होता है, पार्टिकल्स के बीच का डिस्टेंस या गैप जो है वो काफी कम है, और इनकी काइनेटिक एनर्जी, देयर काइनेटिक एनर्जी इज ऑल्सो लेसर कंपेयर टू गैस. तो थ्योरेटिकली तो हमको लगता है कि अगर हम लिक्विड पे भी प्रेशर डालेंगे तो इसका वॉल्यूम कम होगा, बट इट इज नॉट ट्रू. लिक्विड पे आप अगर प्रेशर डालोगे तो इसको आप कंप्रेस नहीं कर सकते, ठीक है. लेकिन हम क्या कर सकते हैं, प्रेशर हम इंक्रीज करें और साथ साथ में इसको ठंडा भी करें, तो क्या होगा, इट विल सॉलिडिफाई, वो क्या हो जाएगी, सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगी. नाउ व्हाट अबाउट सॉलिड, इफेक्ट ऑफ प्रेशर ऑन सॉलिड. तो सॉलिड में क्या है, पहले ही उनके पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस है बिल्कुल मिनिमम है, है ना, बहुत कम है, और इनके पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी भी बहुत कम है, एंड दी इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सबसे ज्यादा है. तो इस पे अगर आप प्रेशर डालोगे तो भी कोई असर नहीं होगा, सॉलिड सॉलिड ही रहने वाला है, बिकॉज दे आर नॉन कंप्रेसिबल और इनकम्प्रेसिबल, दे आर, दे कैनॉट बी कंप्रेस्ड, राइट. सो व्हेन प्रेशर इज इंक्रीज्ड ऑन लिक्विड, देखो वैसे तो हम बोल रहे हैं लिक्विड क्या है,
दे कैन नॉट बी कंप्रेस्ड, लेकिन थ्योरिटिकली हम बोल सकते हैं दैट इट कैन गेट कन्वर्टेड टू सॉलिड क्योंकि वॉल्यूम कम हो जाएगा. दिस इफेक्ट इज लेस व्हेन द प्रेशर इज इंक्रीज्ड ऑन गैसियस सब्सटेंस एंड कन्वर्टेड टू लिक्विड. ओके, तो मैंने आपको बताया कि ये जो इफेक्ट ऑफ प्रेशर है सबसे ज्यादा किस पे है, गैसेस पे है. काफी कम अमाउंट में, हम नेग्लिजिबल अमाउंट में बोल सकते हैं लिक्विड में, और सबसे कम ना के बराबर होता है सॉलिड्स में. द इफेक्ट ऑफ प्रेशर ऑन सॉलिड्स इज नेग्लिजिबल, नेग्लिजिबल ना के बराबर. इट इज मोस्ट ऑन द गैसेस एंड वंस अगेन वेरी वेरी लेस इन लिक्विड्स. तो ड्राई आइस कैसे बनता है मैंने आपको बता दिया है पहले ही. नाउ इफेक्ट ऑफ चेंज इन प्रेशर, द डिफरेंस इन वेरियस स्टेट्स ऑफ मैटर इज ड्यू टू द डिफरेंस इन द डिस्टेंस, दैट मीन्स द स्पेस बिटवीन द पार्टिकल्स, एंड बाई अप्लाइंग प्रेशर एंड साइमल्टेनियसली कूलिंग देम रिड्यूसिंग द टेम्परेचर कैन लिक्विफाई गैसेस. गैसेस को क्या कर सकते हैं, लिक्विफाई. एंड द लास्ट इज कंप्रेसिबिलिटी, हम कंपेयर कर लेते हैं. What is compressibility? It is the measure of ability of substances to be brought into smaller volume. उसको हम कितने कम volume के अंदर कितना ज्यादा mass को डाल सकते हैं, है ना. It is determined by the strength of intermolecular forces. Intermolecular force ज्यादा होंगे तो क्या होगा, compression ज्यादा होगा. Gases मतलब उसको क्या कर सकते हैं, अगर intermolecular force of attraction कम है, इसका मतलब उनके बीच में gap ज्यादा है, तो उसको हम अगर क्या करेंगे, बहुत ज्यादा pressure apply करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वॉल्यूम कम हो जाएगा. गैसेस आर द मोस्ट कंप्रेसिबल बिकॉज द मॉलिक्यूल्स आर फार अपार्ट एंड दे हैव वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस. सॉलिड्स एंड लिक्विड्स आर नियरली इनकंप्रेसिबल, जैसे मैंने पहले आपको बताया था, बिकॉज द मॉलिक्यूल्स आर वेरी क्लोज एंड दे हैव स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. सो आई होप द प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर ऑन डिफरेंट स्टेट्स ऑफ मैटर, इंटरकन्वर्जन ऑफ स्टेट्स ऑफ मैटर, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन एंड लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ये आपको समझ में आया होगा. थैंक यू वेरी मच.